हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके जनरल नॉलेज के लिए कुछ वर्ड्स का हिंदी टू इंग्लिश मीनिंग लेकर आया हूँ। फर्स्ट है उल्टी। उल्टी को इंग्लिश में क्या कहते हैं? उल्टी को इंग्लिश में वॉमिट कहते हैं। नेक्स्ट है उल्टी करना। उल्टी करना को इंग्लिश में क्या कहते हैं? उल्टी करना को इंग्लिश में वॉमिटिंग कहते हैं। नेक्स्ट है खर्राटे। खर्राटे लेना को इंग्लिश में क्या कहते हैं? खर्राटे लेना को इंग्लिश में स्नोर कहते हैं। नेक्स्ट है डकार। डकार को इंग्लिश में क्या कहते हैं? डकार को इंग्लिश में बर्प कहते हैं। नेक्स्ट है पाद। पाद को इंग्लिश में क्या कहते हैं? पाद को इंग्लिश में फाट कहते हैं। नेक्स्ट है सूंघना। सूंघना को इंग्लिश में क्या कहते हैं? सूंघना को इंग्लिश में स्नीप कहते हैं। थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट और शेयर करें। और दोस्तों, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।